बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हम मशीन की मेंटेनेंस के हवाले से रोज़ रोज़ अच्छी वीडियो लेकर आपके पास आते हैं। आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूँ आपके पास, इसमें मैं ये मशीन है मेरे पास, इसमें मैं आपको बताऊँगा कि ये इसका थोड़ी सी बारी चल रही है और शोर जो है ना वो आ रहा है इसका। ऐसे लगता है कि जाम है। अभी कहाँ से जाम है ये पूरी तफसील के साथ आपको बताऊँगा। तो चलिए व्यूअर्स, वीडियो शुरू करते हैं। मैं आपको अभी चला के दिखाता हूँ पहले ये मशीन। ये देखें, इसको जब चलाते हैं, ये देखें, ये पहले तो बात है कि ये जाम है, मतलब ना ये एरिया देखें। हाथ के साथ मैं चलाऊंगा ना तो मुझे महसूस हो रहा है कि ये जो है ना जाम है। और दूसरा शोर, ये देखें, आपको आवाज़ आ रही होगी। इसका मैं आपको किस बताता हूँ कि किसको आपने किस तरह हल करना है। सबसे पहले आपने क्या करना है, इसकी जो है ये सुई जो है ना आपने ये उतार लेनी है। अभी मैं इसकी जो है ना वो सुई उतार लूँगा। ये पेचकस की मदद से आप इसकी जो है वो सुई उतार लें। ये देखिए, मैंने इसकी सुई उतार ली है। तो इसके बाद आपने दोबारा इसको चला कर देखना है। सुई निकालने के बाद भी आवाज़ उसी तरह आ रही है। बाद वक़्त इस तरह होता है कि सुई की जैसे आवाज़ आ रही होती है, जो सुई नीचे टच हो रही होती है, तो आपको अंदाज़ा हो जाता है कि पहले आवाज़ ज़्यादा थी, अभी कम हो गई, लेकिन ये सेम उस तरह आवाज़ है। इसका मतलब है इसके अंदर शटल का कोई इशू है। इसको मैं शटल इसका खोलूँगा, मैं आपको शटल खोल के दिखाता हूँ। ये जो दो नट आपको नज़र आ रहे होंगे, देखिए व्यूअर्स, इसको आपने बड़े वाले पेचकस के साथ जो है ना वो खोलना है, और वो आसानी के साथ जो है ना आपको शटर खुल जाएगा। छोटे वाले पेचकस के साथ जो उसके जो पेच हैं उसका मुंह जो है ना वो ख़राब हो जाते हैं। तो अभी देखें, ये तकरीबन लूज़ हो गया है। तो अभी मैं इसको छोटे वाले पेचकस के साथ भी खोल सकता हूँ। तो ये देखें, शटल जो है ना वो खुल गया हुआ है। ये शटल मेरे हाथ में आ गया है। अभी मैं मशीन दोबारा चला के दिखाऊँगा। अभी देखें, ये देखें कि अभी मशीन की आवाज़ उस तरह नहीं आ रही। ठीक हो गया, ये नॉर्मल मशीन की आवाज़ है, ये आ रही है। तो मशीन की आवाज़ नहीं आ रही, इसका मतलब है कि जो हमारा मसला था वो सारा का सारा इस शेडल में है। ठीक है, इसको मैं आपको खोल के अच्छी तरह ये देखें कि इसको अपने किस तरह खोलना है। ये नट आप इसके अंदर रख लें। जी वीएस, इसको जो है ना ये देखें, इसके अंदर ना शेडल के अंदर जंग लगा हुआ है इसके अंदर। तो इसके अंदर मिट्टी भी जमी हुई है। इसको आप कपड़े के साथ जो है ना साफ़ कर लें, सूती कपड़े के साथ, जो जिसको आप कॉटन या लॉन का कपड़ा कहते हैं। पेचकस के साथ कर सकते हैं, उंगली के साथ कर सकते हैं। ये देखो, उसके में से गंद निकल रहा है। तो अच्छा, इसके बाद एक इसका हल एक और भी होता है कि ये इतने भी जो शेडल होता है ना उसको एक एक पीस करके आप मिट्टी के तेल में रख दें थोड़ी देर के लिए। बाद में उसको अच्छी तरह कपड़े के साथ साफ़ करके वो कर सकते हैं। इसको भी ये वाली जो है पतरी, इसको मैं खोल लूँगा। इसको बड़े वाले पेचकस के साथ खोलूँगा मैं, छोटे वाले के साथ नहीं खुल रहा। तो इसके बाद इसको खोल कर देखते हैं, इसके अंदर भी जो है ना वो मिट्टी वगैरह नज़र आ रही है। तो इसको खोलते हैं। ये देखें, ये इसके अंदर जो है ना, यहाँ पे देखो कितनी मिट्टी की तह जमी हुई है, जिसकी वजह से ये जाम हो रहा था, इसमें से आवाज़ भी आ रही थी। इसको ये सूती कपड़े के साथ आप अच्छी तरह इसको साफ़ कर दें। ये वाली है, इसको भी आप इसी तरह अच्छी तरह साफ़ कर दें। ऊपर वाली पतली को भी इस तरह साफ़ कर दें। हाँ जी भाई, इसमें आपको मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ। ये देखें, इसके इस जगह पे ना जो है ना धागे फंसे हुए हैं। ये धागे भी आप निकाल दें। ये धागे जब फंस जाते हैं ना तो आपकी ये डब्बी जो है ना ये उस पूरी तरह उसमें एडजस्ट नहीं होती यहाँ पे, और उसके धागे जो है ना उसकी रुकावट बन जाते हैं। इसको भी आप अच्छी तरह निकाल दें। इसको अच्छी तरह साफ़ करने के बाद इसमें आप मतलब है कि या इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल गिरा दें, यही वाला। अगर मिट्टी का तेल आपके पास नहीं है तो इसी ऑयल के साथ इसके अंदर जंग जो नज़र आ रही है ना मुझे, या तो कुछ देर से ये मशीन पड़ी हुई थी, तो ये इस वजह से भी हो जाता है। जी भैया, इसको जैसे जैसे आपने खोला है इसी तरीके के साथ आपने इसको बंद कर देना है। पहले आप इसको डाल दें। ठीक हो गया भैया। अच्छा, इसके बाद इसको, और ये जो है आखिर में इसकी ये वाली पतरी जो है ना इसको उसी तरीके के साथ डाल के, तो
यहाँ पे ये जो है ना एडजस्ट हो जाएगी। ये जो है ना छोटे छोटे जो पिन नज़रें आ रही हैं, इसके साथ अंदर वाली साइड पे आपने रख के इसको बड़े वाले पेचकस के साथ आप इसको अच्छी तरह टाइट कर दें। अच्छा, इसके बाद आपने करना है इस तरह है, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा ऑयल आपने डालना है इस जगह पे, ये देखें। इसके बाद आपने इसको थोड़ा थोड़ा ऐसे घुमाना है। ठीक हो गया। जब मैंने खोला था तो ये चीज़ यहाँ पे ऐसे बिल्कुल जाम हो गई थी। इसको आपने बिल्कुल ऐसे, ये देखें अभी ये बिल्कुल फिट हो गई है। उसके बाद ये वाला जो एरिया है ना मशीन का, ये वाला एरिया जहाँ से मैंने शेड्यूल खोला है, ये वाला जो एरिया है आपको नज़र आ रहा होगा, ये वाला एरिया, इसके अंदर से आपने अच्छी तरह इसकी सफाई कर, धागे वगैरह हैं जो भी है, मट्टी वगैरह, ये भी आप अच्छी तरह साफ़ कर दें। तो अभी इसको मैं शेड्यूल को डालता हूँ। शेड्यूल डालने का बिल्कुल आसान तरीका है। ये जो चीज़ है, ये जो चीज़ है, ये चीज़ और ये चीज़ दोनों एक दूसरे के अपोजिट आएंगे, मतलब ऐसे हमने लगाना है ना, ऐसे, ठीक है, ऐसे लगाना है। वो चीज़ इधर है तो ये चीज़ हम इस तरफ कर लेंगे, तो बिल्कुल आपके आसानी के साथ ये चीज़ एडजस्ट हो जाएगी। बस इधर आप अब सुराख के इनलाइन करके, तो यहाँ पे आप इसके नट लगा दें। इसको अभी शेडर को अच्छी तरह टाइट कर लें। पहले मैं छोटे वाले पेचकस के साथ करूँगा, उसके बाद बड़े वाले पेचकस के साथ इसको आप अच्छी तरह टाइट कर लें, तो आपका जो शेड्यूल है वो फिक्स हो जाएगा। तो वीडियो को हमारी लाइक किया करें, शेयर किया करें। अगर आपको अच्छी लगे तो शुक्रिया जी। वैसे इसको मैं अभी चला के देखता हूँ। ये देखें, अभी मुझे इसमें काफ़ी फ़र्क महसूस हो रहा है। पहले ये ऐसे जाम हुई हुई थी ना, तो उस टाइम आपको समझ नहीं आ रही थी कि ये वहाँ से शोर की आवाज़ भी आ रही थी, और मुझे ये जो व्हील है ना, मैं ऐसे लग रहा था ये जो मेरा व्हील भी जाम है, क्योंकि जाम तो वो वाली चीज़ थी और ये व्हील की वो भी ऐसे घुमाने में रुकावट बन रही थी। अभी मैं इसको मोटर के साथ आपको चला के दिखाता हूँ। ये देखें गैस, काफ़ी हद तक जो है ना आपकी, बल्कि जो आपका जो शोर था ना वो शिरा वाला, वो ख़त्म हो गया है। बाकी आप इसकी जो हल्की फुल्की आइलिंग कर दें तो आपका ये वाला जो हल्का फुल्का शोर आ रहा है भी ख़त्म हो जाएगा। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो हमारी यहाँ तक की थी। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आप हमारी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।